वेलकम बैक वंस अगेन टू योर चैनल। इसका नाम है trickeyeducation.in। ट्रिक नंबर अगली है फ्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन। देखिए क्या होता है, अक्सर बैंकिंग और जितने भी ये एसएससी सीजीएल बैंक पीओ, इसमें क्या है, इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिलते हैं और आजकल तो छोटे छोटे एग्जामों में भी ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो देखिए इनको हम अगर ट्रेडिशनल तरीके से अगर सॉल्व करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। ठीक है, बेसिकली हमें ये हाई स्कूल में सिखाया जाता है कि 21 की पहले 5 से गुणा करो फिर 4 जोड़ो। देखिए अब ऐसा नहीं करना है आपने, अब जो है थोड़ा चेंज करेंगे। आप कैसे करेंगे, देखिए इसमें पहले आप क्या करेंगे, 45, ये 45 को अगर इससे मल्टीप्लाई करनी है फ्रैक्शन में तो कैसे करेंगे, पहले इसकी यहां मल्टीप्लाई कर दो और फिर इसी की यहां मल्टीप्लाई कर दो। माने कैसे, 21 गुणा 45। ठीक है, और इन दोनों के बीच में निशान जो होता है प्लस का होता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। इन दोनों के बीच में निशान प्लस का होगा जितने भी फ्रैक्शन लिखे होंगे यहाँ पे। तो 21 गुणा 45 कर दो और प्लस यहाँ 4/5 और गुणा 45। अब देखिए 5 के पहाड़े में 45, 5 9 45, 9 बार आता है। ठीक है, अब ये देखिए प्लस यहाँ पर 21 की यहाँ मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे आपको मैंने ट्रिक बता रखी है पहले कि दो डिफरेंट अलग अलग नंबरों की मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। तो इन दोनों की अलग अलग नंबर की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा 945। ये आप गुणा खुद कर लेंगे और 5 नम कितना हो गया 45, और इन दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आंसर आ जाएगा 981। ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। तो देखिए दोबारा देखिए, इस 45 की पहले इसमें गुणा करनी है और फिर इसी 45 की इसमें गुणा करनी है, फ्रैक्शन आराम सॉल्व हो जाएगा। ठीक इसी तरह इसमें करनी है, पहले इस 28 की यहां फिर इसी 28 की यहां, बीच में निशान रहेगा प्लस का। तो अब देखिए 28 गुणा 3/7, इसकी यहां कर ली और प्लस 28 गुणा 6। अब चाहे पहले ये वाला पहले लिख लो, कोई दिक्कत नहीं पड़ता। 7 चौक 28 और 4 तिया 12, 12 प्लस 28 की अगर 6 से गुणा करोगे तो ये निकल के आएगा 162, और इन दोनों को जोड़ोगे तो ये आएगा 180। ये इसका आंसर हो गया। तो देखा, जितनी देर में आप मल्टीप्लाई में लगाओगे उतनी देर में आंसर आ जा रहा है। अब यहां देखिए थर्ड नंबर, सेम ऐसे ही, पहले इसकी यहां फिर इसकी यहां और बीच में निशान रहेगा प्लस का, इसकी यहां और इसकी यहां और बीच में निशान रहेगा प्लस का। तो देखिए कितना इजी होने वाला है मल्टीप्लिकेशन। इसकी यहां करेंगे तो ये आएगा 640 10 में, और प्लस इसकी यहां करेंगे 64 गुणा 3/8, और प्लस इसकी यहां करेंगे तो ये आएगा 51 गुणा 12, और इसकी यहां करेंगे तो क्या आएगा प्लस 51 गुणा 5/17। अब 17 तिया 51 होता है, ये आप सबको पता है। 17 तिया 51 और 8 अट्ठे 64। अब देखिए ये 640 का 40, 8 तिया 24 प्लस, अब इन दोनों ही गुणा कर लीजिए। 51 की अगर 12 से गुणा करोगे तो ये आएगा 612, या मल्टीप्लाई खुद कर लेना डिफरेंट 2 डिजिट नंबर से, और प्लस 5 तिया 15। अब इन तीनों को चारों को ऐड कर दीजिए, जो आएगा वो आपका आंसर आ जाएगा। तो इन चारों को ऐड करके आपका आएगा कितना, 1291। ये इस क्वेश्चन का आंसर। तो इस तरह से आप इसे मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व कर सकते हैं। अब ये देखिए इसमें क्या है, इसको यहां कर देते हैं, यहां कर देते हैं। तो देखिए 1/5 है। अब आप ध्यान से देखिए, पहले हमें इसको सॉल्व करना है, पहले हमें इसको नहीं देखेंगे अभी। यहां देखिए इसकी पहले यहां फिर इसकी यहां, तो 99 की 9 से। अभी आपको सिखाया है कि 99 9999 गुणा कैसे करते हैं। अब बीच में प्लस का निशान रहेगा तो यह आएगा 44/45 और गुणा 9, ये 45 है। अब क्या करेंगे, 99 की 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आएगा 891, और ये प्लस का 1/5 आगे चल रहा है। ठीक है, और इसकी गुणा करेंगे ये आ जाएगा प्लस, अब यहां 9 पंजे 45, अब ये कितना आ गया 44/5 और 1/5। इन दोनों को डायरेक्टली जोड़ सकते हैं हम, क्योंकि दोनों की बेस इक्वल है। तो इसको हम 1 5 लिख के 44 और 1 कितना कर सकते हैं 45, और 5 9 45 होता है, और 9 जोड़ दीजिए, कितना आ जाएगा आंसर 900। ये इस क्वेश्चन का आंसर। तो देखा आपने, इस तरह से हम फ्रैक्शन सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको पसंद आ रहा होगा। तो देखिए अगला 84 का हमें निकालना है कितना परसेंट,
26%, 84 का 26% निकालना है। तो देखिए प्रतिशत निकालने के लिए हम क्या करते हैं, नॉर्मली प्रतिशत निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 84 गुणा 26/100 कर देंगे और उसको सॉल्व करना है, फिर टाइम ज्यादा लगेगा। तो देखिए प्रतिशत कैसे निकाला जाता है ये आपको देखना है। तो देखो हम क्या कैसे लिखेंगे इसको, भाई 84 तो चलो संख्या है हमारी, 84 हमारी संख्या हो गई। 84 का मतलब होता है गुणा, और गुणा में ब्रैकेट लगा देंगे। अब यहां देखिए आप, या गुणा में गुणा भी लगा सकते हैं। 26% पूछ रहा है तो इसको हम क्या तोड़ सकते हैं, 25% प्लस 1% तोड़ सकते हैं क्या? अरे भाई 26 को 25 प्लस 1 तोड़ सकते नहीं तोड़ सकते? तोड़ सकते हैं, क्योंकि प्रतिशत देखिए 25% क्या होता है, 1/4 भाग होता है। इसका भिन्नात्मक जो रूप होता है वो 1/4 होता है। ठीक है, तो अब यहां देखिए आप 84 का 25%, यानी इसका मतलब ये हो गया 84 गुणा 25, 25 का मतलब 1/4। अब ये 1/4 कैसे आया भाई, 25% है, परसेंट हटा के बटे 100 करेंगे। अब 25 से कम 25, 25 का 100, यानी इसको हम 1/4 लिख सकते हैं। प्लस इसका 1% में क्या हो जाएगा, 100 से भाग हो जाएगी। भाई 25% था तो 25 के बटे 100 लगाया था, अब 1 के है तो 1 के बटे 100 लगेगा, तो 100 से संख्या भाग हो जाएगी, तो कितना आ जाएगा 0.84, और 4 से इसे काट देंगे। 4 दूनी 8 और 4 एकम 4। अब इन दोनों को जोड़ लीजिए तो आंसर क्या आ गया हमारा, 21.84 आंसर। तो इजी कैलकुलेशन में इस तरह सॉल्व कर सकते हैं हम। इसी तरह इसको देखिए, ठीक है, इसको देखिए 180 का 15%, तो 180, 15 को हम क्या लिख सकते हैं, 10% प्लस 5%। अब ऐसा क्यों किया, क्योंकि किसी भी संख्या का 10%, 10%, 50%, 100%, 25% निकालना आसान होता है। तो 10% कितना आ जाएगा इसका, 18, क्योंकि 2 0 कट जाएंगे, परसेंट से 2 0 कट जाते हैं, आपको पता है। प्लस जब 10% 18 है तो 5% कितना होगा, 9। भाई जाहिर सी बात है, जब 10 18 है तो 5 इसका आधा होगा। अब इन दोनों को जोड़ लीजिए, तो 8 और 8 16 और 1 17 का 7, हाथ से लगा 1, कितना आ गया आंसर, 27। इस तरह से हम इन क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं। अब यहां देखिए आप 450 का 56 है ना, तो इसमें हम क्या लिखेंगे, 450 का मतलब ब्रैकेट 56 को लिखेंगे 50% प्लस 5% प्लस 1%, और प्लस इसकी जगह हम a मान सकते हैं, बराबर 300। अब आप कहोगे कि ये क्यों तोड़ा, मैंने आपको बताया किसी भी संख्या का प्रतिशत निकालने के लिए उसे किस रूप में तोड़ना चाहिए हमें, 25% में। पहले शुरुआत में 10 से स्टार्ट करा करो, 10, 5 भी कर सकते हैं हम, लेकिन 10 निकालोगे तो 5 निकालना आसान होगा। ठीक है, 5, 10, 25, 50 और 100, ये परसेंट निकालने बड़े आसान होते हैं। अब 450 का 50%, 225 आधा, प्लस अब यहां देखिए, अब पहले 5% निकालने से पहले 10% निकालो, है ना। इस संख्या का 10% कितना होता है, 45, 45 का आधा कितना हो जाएगा, 22.5, और प्लस 1% 100 से भाग हो जाएगी, कितना हो जाएगा 4.5, 100 से भाग करके। ठीक है, 2 अंक बाद पॉइंट लग जाएगा, प्लस a बराबर 300। अब ये सब एक साथ जोड़ लो, ठीक है, तो ये सारा एक साथ जोड़ने के बाद हमारा मिलेगा 252 प्लस a बराबर 300, ये प्लस का आएगा। अब यहां क्या हो जाएगा, a का मान हमें निकालना है, अगर 300 माइनस 252, तो a का मान कितना आ गया, a का मान 300 में 52 गया, कितना आया 48, ये इसका आंसर। तो देखा आपने कितना इजी जल्दी सॉल्व हो गया। तो इस तरह से आप अप्लाई करिए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा। ट्रिक नंबर 9, तो देखिए सरल भिन्नों को हल करना, स्पेशली फॉर बैंक क्लर्क एंड बैंक पीओ में ज़्यादातर इस तरह के क्वेश्चन देखे जाते हैं। तो देखिए कैसे सॉल्व होते हैं। यहाँ पर देखिए कोई मिसिंग नंबर है, यहाँ भी मिसिंग नंबर है, और इन दोनों का हल करके हमें क्या निकालना है, ए का मान निकालना है। तो देखिए इस वाले ए को ए रखिए, और आपको पता है कि 81 जो है 9 का स्क्वायर रूट होता है, ठीक है, तो 9 बराबर, और इसका स्क्वायर रूट क्या होता है 25। भाई देखिए इसको करने के लिए आपको वर्गमूल और वर्ग दोनों ही फाइंड आउट होने चाहिए, बटे ए बराबर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो कितना निकल जाएगा यहाँ पर, a² इज इक्वल टू 25 इंटू 9,
अब आप ये सोचोगे यहाँ पर 2a² कैसे आ गया, यहाँ पर देखिए a की पावर 1 है, यहाँ पर भी a की पावर 1 है, तो a की पावर 2 बराबर कितना आ जाएगा 25 गुणा 9, तो a² बराबर 25 और 9। a² रूट किसका होता है 5 का, ये किसका होता है 3 का, और इसका दोनों का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कटा, a बराबर कितना आ गया 15। इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोबारा देखिए, a को a लिखा, 81 को 9 लिखा, 625 को 25 लिखा बटा a, क्रॉस मल्टीप्लाई, गुणा में घाते जुड़ती हैं, 1 पावर 2 पावर, और 25 गुणा 9, तो इसका स्क्वायर रूट 5 और इसका स्क्वायर रूट 3, इसका वर्ग काटा, a का मान 15 आया। सेम ऐसे ही से निकाल सकते हैं। 81 को हम क्या लिख सकते हैं 9, अभी लिखा था। 21 को 21, जिसके ऊपर रूट नहीं लिखा है उसको संख्याओं को नहीं, रूट नहीं निकालेंगे उसका। और 15 और रूट 9 का क्या आएगा 3 गुणा 21 बटा 225 का आता है 15। इस 15 से 15 गया, 21 से 21 गया, 3 तिया 9, क्या आ गया आंसर 3। इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं आप इसे। तो देखिए ट्रिक नंबर 10, √5 और √5 डैश अनंत तक, तो इसकी वैल्यू फाइंड करनी है हमने। तो देखिए इसको हम क्या कर लेंगे, a ऐड करके, और इसको हम सेम लिख देंगे। अब यहां देखिए, अगर हमें दोनों पक्षों का वर्ग कर दें यहाँ पे, तो ये रूट खत्म हो जाएगा, तो यहां भी स्क्वायर कर दीजिए और यहां भी स्क्वायर कर दीजिए। पहले मैं आपको बेसिक मेथड समझा रहा हूं इसका, उसके बाद इसकी ट्रिक बताऊंगा। तो देखिए वर्ग करने पर अब वर्ग कर देंगे तो इस वाले वर्ग से ये रूट कट जाएगा, तो यहां कितना आ गया a², यहां कितना आ गया 5, क्योंकि इसका रूट खत्म हो गया, और आगे वाले जो 5 हैं उनके ऊपर रूट बने रहेंगे। अब ये देखिए एक रूट कटने के बाद यहाँ पे 3 5 बचे थे, लेकिन यहाँ पर मैंने 4 बार लिख दिया। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो अनंत लगा है इसका मतलब इसकी पुनरावृत्ति बार बार आगे चल रही है। अब चल रही है तो यानी हम एक बार 5 और बढ़ा सकते हैं। अब इसको आप ध्यान से देखिए, इतने को ध्यान से देखिए, ये जो है किसके इक्वल है, जो हमने a माना था शुरुआत में, तो यानी इसके स्थान पर हम क्या लगा देंगे a लगा देंगे, तो a² बराबर 5 और इसके स्थान पर क्या आ जाएगा a, तो a² बराबर क्या आ गया 5a, और इसकी पावर 1 लिख लेंगे, और इस 2 की पावर से ये a कट जाएगा, तो a का मान क्या आ जाएगा, a का मान आ जाएगा 5। ये इसका आंसर है। अब ये तो है इसका ट्रेडिशनल तरीका। अब इसका ट्रिक क्या है, ट्रिक देखिए, ट्रिक है अगर √5 जितनी मर्जी बार आ जाए और आगे अनंत लगा हो, तो इसका आंसर क्या होता है 5 ही होता है। यानी जितनी बार आगे किसी अंक की पुनरावृत्ति चल रही है और लास्ट में अनंत लगा है, तो उसका आंसर वही होगा जो रूट के अंदर संख्या है ये, तो यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा 5 हो जाएगा। बस ये ट्रिक है इसकी। कोई भी अंक हो, 4 भी लिखा हो सकता है, 2 भी लिखा हो सकता है। अब यहां देखिए आप, सेम तरीका वही लेना है, पहले बेसिक लेते हैं। यहां आ जाएगा √2 4, लेकिन 4 के बाहर 3 लगा है। इस 3 का मतलब क्या है, ये है घन, और जिसके ऊपर नहीं लगा होता है वो होता है वर्ग, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। गुणा ये 2 गुणा 3√4, ये 3 घात है ना कि संख्या है, और डैश अनंत तक। अब इसको हम क्या मान रहे हैं, a मान रहे हैं, तो पहले तो आप वर्ग करोगे तभी तो रूट हटेगा, तो पहले वर्ग करोगे। लो साहब वर्ग कर लिया। अब वर्ग करने के बाद क्या करेंगे, इस वाले स्क्वायर से ये रूट कटेगा, लेकिन एक बात आपको समझनी होगी कि अगर बाहर कुछ नहीं लगाया तो 2 पावर है, तो आप वर्ग करेंगे। लेकिन अगर जैसे ये संख्या अगर बाहर होती तो पहले घन करते, क्योंकि ये जो 3 लिखा है ये घन को शो कर रहा है। तो अब देखिए a की पावर 2 बराबर, ये तो खत्म हो गया, 2 बच गया बाहर, और यहां पर 4a की पावर 3, अब गुणा 2 गुणा 4 की पावर 3, और एक बार और बढ़ा लेंगे आगे 2 डैश करके अनंत, ठीक है। इस तरह से कर लेंगे। अब आप यहां देखिए a², अब यहां तो a² चल ही रहा है, लेकिन अब यहां देखिए अगर हमें इस रूट को खत्म करना है, क्योंकि अगर हम इसको a मानते हैं तो यहां देखिए आप स्टार्टिंग 2 से हो रही है, और यहां स्टार्टिंग किससे हो रही है 4 से,
तो फिर हम इसको a नहीं मान सकते अभी। तो पहले हम फिर से क्या करेंगे, पहली बार तो वर्ग किया था, अब करेंगे घन। अब जब घन करेंगे तो 3 लिखेंगे और यहां भी 3 लिखेंगे, तो यहां कितना आ जाएगा, a की पावर 6। a की पावर 6 लिखेंगे तो इसका 3 करेंगे, 2 की पावर 3 कितना आ जाएगा, 8। और इस वाले 3 से ये रूट कट हो जाएगा। अब यहां कितना आ गया, 4। और इतनी चीज देखो आप इतनी चीज किसके बराबर है, इतनी चीज a के बराबर है, जो a हमने माना था शुरुआत में, क्योंकि देखो शुरुआत 2 से हो रही थी, यहां भी शुरुआत 2 से हो रही है, इसको लिख लेंगे a, इतने को बस। अब a की पावर 6 बराबर 8 चौक 32 और गुणा a। अब 6 है यहाँ पे 1 है, इससे ये कट जाएगा तो यहाँ बचेगा 5, तो a की पावर 5 बराबर कितना, 32। अब a की पावर 5 बराबर 32 है, तो इसको लिखेंगे 2 की पावर 5, 32 को इस पावर से पावर कटा तो a का मान कितना आ गया, 2। आंसर इस तरह से। तो उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। एक बार दोबारा देख लेंगे, a की पावर पहले अगर ऊपर कुछ नहीं लगाया तो वर्ग करेंगे, वर्ग करके रूट हट जाएगा, तो a बराबर आपका 2 और ये सारा ऐसे ही। अब उसके बाद यहां पर वर्ग करने के बाद में फिर से घन करेंगे। घन क्यों करेंगे, क्योंकि अगली वाली जो 4 है उसके ऊपर 3 पावर लगी है, तो घन कर दिया। अब इस वाली पावर से ये रूट कट गया। ट्रिक नंबर 11, 5, 25, 125, 625 से गुणा करने की ट्रिक क्या होगी। आपको इसके लिए 4 चीजें सीखनी जरूरी हैं। 4 चीजें क्या है, देखिए, अगर आपको 5 से गुणा करनी है तो आप उसको क्या लिख सकते हैं, 5 से 10/2 लिख सकते हैं। और अगर आपको 25 से गुणा करनी है तो आप उसे क्या लिख सकते हैं, 100/4, ठीक है। और अगर आपको 125 से गुणा करनी है तो आप उसे क्या लिख सकते हैं, 1000/8, ठीक है। और अगर आपको गुणा करनी है किससे, 625 से, तो आप उसे क्या लिख सकते हैं, 10,000/16। यानी ये फ्रैक्शन आपको पता होनी चाहिए ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। तो देखो सबसे पहले क्या करेंगे, हम इसी बेस पे 824 को हम क्या लिख सकते हैं, 10/2, और 9216 को हम क्या लिख सकते हैं, 100/4। और इसमें 512 को हम क्या लिख सकते हैं, 125 को 1000/8 ये लिख सकते हैं। और इसको 216 गुणा 625 को हम क्या लिख सकते हैं, ये लिखवाया था मैंने अभी आपको, 10,000/16, ठीक है। अब बस सॉल्व करना है इनको। इस फॉर्म में अगर आपको मल्टीप्लिकेशन आए तो जरूर इससे करना। 2 से काट देंगे, चौके 8, 2 एकम 2, दूनी 4, ठीक है। कितना आंसर आ गया, कितना इजी है। इसे हम 4 से काट देंगे, 4 दूनी 8, 1 4 तिया 12। अब 4 का पहाड़ा इसमें नहीं जाएगा, 0 बढ़ाएंगे, और 4 चौक 16, और इसे आगे 0, 2 3 0 4, ये इसका आंसर आ गया। यहाँ देखिए 8 से भाग दे लीजिए, 8 से भाग दोगे आप तो ये जाएगा आपका 8 कम 8, 8 8 6 48, 3 बचा, 8 चौक 32, यानी ये आंसर आ गया। अब इसका करेंगे तो 16 से काटेंगे, 16 एकम 16, कितना बच गया, ये बच गया आपका 5, ठीक है। 6 आगे है 56, तो 16 तिया 48, 48 कितना बच गया, 8 बच गया, पॉइंट लाया 0 बढ़ाया 80, 16 पंजे 80। अब आप यहाँ देखिए 13.5 आ रहा है इसे भाग करके, और 10,000 से गुणा करनी है, तो 1 पॉइंट से 1 0 कट जाएगा, तो 135 की 3 जगह गुणा हो जाएगी, तो 135,000, 3 0 आगे, और ये इसका आंसर। तो इस तरह से आप इनको कैलकुलेशनों को कर सकते हैं। तो बाकी पार्ट आगे डालूंगा, और उम्मीद करते हैं ये सारे कैलकुलेशन आपको पसंद आए होंगी। और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।